सर्दी जुकाम खांसी बुखार का इम्यूनिटी बूस्टर फाइटर, अमूल्य हर्ब्स का फाइटर। इसमें मिला हुआ है तुलसी, हल्दी, इलायची, दालचीनी, लवंग, काली मिर्च, सौंठ, नीलगिरी और अमलिच। पूरी तरह आयुर्वेदिक है और इसके इस्तेमाल से पुराना से पुराना जुकाम खांसी बुखार ठीक होता है। इम्यूनिटी पावर कमज़ोर है वो पूरी तरह बढ़ाता है। अभी हरी व्यक्ति छींक रहा है, खांस रहा है, उसके लिए लाभदायक है। मात्र 486 रुपये में 25 ml। बच्चों को 1 बूंद देना है, 1 ड्रॉप देना है और बड़ों को 3 बूंद गर्म पानी में सुबह शाम दें। 100% आराम मिलेगा। आयुर्वेदिक, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। अमूल्य हर्ब्स का फाइटर जो सर्दी जुकाम खांसी बुखार इम्यूनिटी पावर बढ़ाने का पेटेंट फार्मूला है। खरीदने के लिए या अधिक जानकारी के लिए हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 9425777886।